ઓફ વડોદરા। વડોદરાની ઈરા ઇન્ટરનેશનલ સ્કૂલ ખાતે વક્તૃત્વ સ્પર્ધાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું। ઈરા ઇન્ટરનેશનલ શાળા ખાતે ઈરાઝ વર્લ્ડ ફિએસ્ટા શીર્ષક હેઠળ વક્તૃત્વ સ્પર્ધાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું, જેમાં વડોદરાની અલગ અલગ શાળાના બાળકોએ ભાગ લીધો હતો, જેમાં બે જૂથ હતા। એક જૂથમાં ધોરણ 6-8 અને બીજા જૂથમાં ધોરણ 9-12 વચ્ચે પ્રતિયોગિતા યોજાઈ હતી। વિજેતા વિદ્યાર્થીઓનો ઉત્સાહ વધારવા માટે નિર્ણાયક તરીકે પ્રોફેસર સુજાતા શ્રીવાસ્તવ, જે હાલમાં ફેકલ્ટી ઓફ એજ્યુકેશન MS યુનિવર્સિટીમાં કાર્યરત છે, અને સુરવચના કશ્યપ, જે ફાઉન્ડર પ્રિન્સિપાલ આનંદ વિદ્યા વિહારમાં કાર્યરત છે, તેમાં શાળાના ટ્રસ્ટીઓ શીના મોહન, તુષાર પટેલ અને શાળાના આચાર્ય બીના પ્રશાંતની હાજરીમાં પારિતોષિકો આપીને પ્રોત્સાહન વધારવામાં આવ્યું હતું। I had a very good and great experience here at ERA International. The teachers and the staff, everybody was very good and very hostile with us also, and enjoyed a lot, interacted with new students, and the management of the competition was also nice, and it was a lot of fun being here. Hello, I really love my opportunity that I have been given in this ERA International School. I really loved how we could compete with each other and share this new experience, communicating with each other and, you know, trying to get involved in new creative things. I really loved how we, you know, we all talked together, we all competed, and the teachers were really... So today I am here at ERA International School for a speaking competition, and it was amazing. The teachers were also nice, the faculty was very kind, the judges were an inspiration for one and all really, and the kids were also amazing. I got to hear each and everyone's ideas, and all were outstanding. So I'm right now at ERA International School, and I just participated in a competition called Words Fiesta, and I must say it was a wonderful experience. The faculty was good, the judges were amazing, and the children, the ideas they had, the way they spoke, it was amazing. I had a very wonderful experience. Thank you very much. जजमेंट देने का मौका मिला, बट आई विल से कि बहुत मुश्किल काम होता है ये, लेकिन बहुत मजा भी आया, बिकॉज बच्चे बहुत ही उम्दा तरीके से तैयार होके आए थे। उन्होंने इम्प्रॉम्प्टू और एक्सटेम्परी में भी बहुत अच्छा बोला है। ऐसे जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो दिए जाने चाहिए स्कूलों में, ताकि बच्चे बखूबी, जो हम कह रहे हैं कि 21st सेंचुरी स्किल्स, कम्युनिकेशन उसमें सब पे टॉप पे आता है, क्रिएटिविटी, कोलैबोरेशन और क्रिटिकल थिंकिंग, चारों स्किल्स जो हैं वो उन्हें इस चीज में काम में आती हैं। सो मैं हूँ सुवचला कश्यप, मैं एक अब इंडिपेंडेंट कंसल्टेंट हूँ यहाँ पे। आई रन अ स्मॉल सेटअप कॉल्ड परिवर्तन, SK's ट्रांसफॉर्मेशनल हब, एंड आई हैव बीन इन दिस फील्ड फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। थैंक यू। सो मेरा जो अनुभव था यहाँ पे बहुत अच्छा था। एक तो मुझे लगा कि बड़ौदा में जो स्कूल्स हैं और जो पार्टिसिपेटिंग स्कूल्स हैं, उनका स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है, और जो स्टूडेंट्स हैं और ERA इंटरनेशनल के भी जो स्टूडेंट्स हैं और दूसरे जो स्टूडेंट्स हैं, वे बहुत अच्छी तरीके से अपने आइडियाज को एक्सप्रेस कर रहे थे, और बहुत अच्छा उनका डिलीवरी था, कम्युनिकेशन स्किल्स था। मुझे लगता है कि कम्युनिकेशन स्किल्स एक पर्सनालिटी का बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, और ये सब जो फोरम्स हैं, डिबेट कंपटीशन, एलोक्यूशन, पब्लिक स्पीकिंग, एक्सटेम्पोर, ज्यादा से ज्यादा स्कूल्स को ऑर्गेनाइज करना चाहिए, क्योंकि कम्युनिकेशन एक वो डायमेंशन है जो एक स्टूडेंट को अपने लाइफ में फंक्शन करने के लिए, प्रेजेंट लाइफ, फ्यूचर लाइफ, वर्किंग लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ में हमेशा काम आएगा। और कम्युनिकेशन के बिना, हम एक्सप्रेशन के बिना, अपने थॉट्स को जो हम एक्सप्रेस करते हैं उसके बिना, आई थिंक जिंदगी में आगे बढ़ना थोड़ा मुश्किल है। इसलिए स्कूल्स का जो ये इनिशिएटिव है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, और मैं चाहूंगी कि बड़ौदा के जितने स्कूल्स हैं, और मेरी अपील है प्रिंसिपल्स को, टीचर्स को, कि स्टूडेंट्स को आप कम्युनिकेशन स्किल्स में अवश्य ट्रेन करें, और यही ऑब्जेक्टिव हमारा है जब हम लैंग्वेज सिखाते हैं, लैंग्वेज टीचिंग का, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग एंड राइटिंग, जहां स्पीकिंग का भी एक बहुत बड़ा रोल है। तो ये सब जो फोरम्स हैं वो फर्दर स्किल्स को डेवलप करते हैं और इन्हांस करते हैं। थैंक यू। योर नेम एंड द स्कूल। हाँ, सो मैं हूँ प्रोफेसर सुजाता श्रीवास्तव, और मैं डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, फैकल्टी ऑफ एजुकेशन एंड साइकोलॉजी, द महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा में प्रोफेसर हूँ। थैंक यू।